अस्सलाम वालेकुम माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हैं आप? उम्मीद करते हैं आप खैरियत से होंगे जी। तो माशाल्लाह मौसम तो बहुत ही प्यारा है और मौसम की बारिश भी शुरू हो चुकी है हल्की हल्की हर तरफ, और अब तेज़ तेज़ होती जा रही है। ये देखें, एकदम से वो तेज़ बूंदाबांदी होती है, एकदम से रुक जाती है। और इसकी शरारतें चेक करें, भागा फिर रहा है, नहा रहा है, बारिश में इंजॉय कर रहा है। ये फरहान और वानिया भी इंजॉय कर रहे हैं। ये देखिए, एकदम से ऐसे लगता है कि बिल्कुल नहीं हो, फिर एकदम से इतनी जोर जोर से लगते ना, फिर कहता है किसने मारा। अहमद, अहमद अंदर आ जाओ। अब वो छतरी निकाल के ले आए और दोनों बैठे हुए हैं। आखिरी को चाय कॉफ़ी ले आए, कोई समोसे पकौड़े हैं। अहमद, सर्दी लग रही है आपको? आ जाओ अंदर, बस करो। लो